अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास है वी एक्स पी वी 2 जो फा का डब्बा है ना, इसकी वायरिंग का इशू था। ये हमने मसला सोल्व किया। एक तो जंप लगता है ना जब गाड़ी बंद हो जाती थी, भाई काफ़ी दिन से लगे हुए थे हमारे, तो हमारे पास भेजी उन्होंने। तो ये माशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से गाड़ी हमने ओके कर ली है। इसका मसला था, एक तो ग्रिप इसका शार्ट था, ये इसका मसला था। ये आपको मैं चेक भी करवा रहा हूँ। ये देखें, ये सारी वायरिंग बॉडी से टच होती थी और जब गाड़ी को जंप लगता था गाड़ी बंद भी हो जाती थी और गाड़ी की पिक कोई नहीं थी। और हम इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में आपको चेक भी कराएंगे इसकी प्रॉब्लम, मसला सॉल्व करके, हल करके। अल मदीना ऑटो गैराज, फैसलाबाद, शादाबाद।